तो अब हम लास्ट में करने जा रहे हैं इस गाड़ी का, गाड़ी नहीं है, बहुत ही बड़ा सा ट्रैक्टर है। हम इसको खोल कर देखते हैं ये कैसा है। इसमें गाय, घोड़ा और एक भेड़ भी है दोस्तों। वाह, इसकी पैकेजिंग बहुत अच्छी लगी मुझे, क्योंकि ये बहुत ही अमेजिंग पैकेजिंग के साथ आता है। वाह, इसके टायर देखिए दोस्तों, इसको हम अलग भी कर सकते हैं क्या? ओह माय गॉड, ये तो बहुत ही प्यारा है दोस्तों। इसके टायर्स देखिए कितने बड़े टायर्स हैं। ओह माय गॉड, इतने बड़े टायर मैंने अभी तक की किसी भी गाड़ी में नहीं देखे। दोस्तों अब हम आ चुके हैं आज की लास्ट गाड़ी पर, जो कि गाड़ी नहीं एक ट्रैक्टर है, बहुत ही अमेजिंग सा, जिसके अंदर भैंस नहीं है, गाय, भेड़ और घोड़ा है। तो आइए अब हम इसको खोलते हैं, देखते हैं कैसा लगता है। इसकी टेप मैंने पहले से निकाल के रखी थी, तो मुझे बस इसको ऊपर करने की नीड है। वाह गाइस, ये बहुत ही अमेजिंग गाड़ी है। अभी तक की सबसे फेवरेट गाड़ी मेरी यही है, क्योंकि इसके टायर्स देखिए गाइस, टायर्स देखिए इसके कितने बड़े हैं। वाह, अब हम इसको अलग, साथ ही में हम इसकी एक ट्रॉली भी देख सकते हैं, ग्रीन कलर की, बहुत ही प्यारी ट्रॉली है। इसके अंदर हमें इनको रखना है, बार बार गिर जा रहे हैं। अब हम इनको इसमें रखते हैं एंड देन फिर हम देखते हैं कि इसका कैसे चलता है। वाह गाइस, ये तो बहुत ही अमेजिंग गाड़ी है। सो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है आपको सारी गाड़ियां पसंद आई होगी। आपकी इनमें से कौन सी फेवरेट गाड़ी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।